दुनिया के झमेलों में हटो बचो के शोर में शायद आपको लगे कि ये क्या टॉपिक लेके आया हूँ, क्या वीडियो बना रहा हूँ। लेकिन ये मेरी और आपकी ज़िंदगी का टॉपिक है, ये मेरे और आपकी मुतमईन खुशहाल पुरसुकून ज़िंदगी का टॉपिक है। अगर कोई समझे तो एक ख़ातून की हालत दिखाना चाहता हूँ, ज़रा ये देखिए, फिर इस पे जो तफसीलात हैं वो रोंगटे खड़े कर देने वाली हैं। तुर्किया के हॉस्पिटल में बेड के ऊपर लेटी हुई ये खातून मुसलसल 18 दिनों से इसी हालत में है और इसको पहले हिचकी आना शुरू हुई और फिर ये छींकने लगती है और ये छींक इसकी इतनी ज़्यादा तवील हो चुकी है कि इतने दिन गुजर जाने के बावजूद इसको आराम नहीं आ रहा। ये इतनी ज़्यादा शदीद है कि ये खा भी नहीं रही। इस खातून की चंद दिन पहले की वीडियो भी मौजूद है जिसके अंदर देखा जा सकता है कि ये माशाल्लाह अच्छे खासे भारी जिस्म वाली थी, लेकिन अब ये दुबली पुतली कमज़ोर हो चुकी है क्योंकि ये खा नहीं सकती। इन्हें मुख्तलिफ़ तरह से मेडिकल तरीके से खुराक दी जा रही है, जो कि ड्रिप की सूरत है, जो कि इंजेक्शन्स की सूरत है, और वही खुराक इनको ज़िंदा रखे हुए है। डॉक्टर्स की टीम वो बेबस हो चुकी है। वो इसका बड़ा इलाज किया, रिपोर्ट्स चेक कर ली, समझ नहीं आ रही। फिर वजारत सेहत से रब्ता करके कहा कि स्पेशलिस्ट जो हैं इन मामलों में उनसे रब्ता करके इसका इलाज करवाइए। इतने दिन गुजर जाने के बावजूद इसकी बीमारी का तशख़ीस नहीं हो पा रही कि ये क्या है, और ये मुसलसल इसी हालत में है। ये शायद सोने से भी कासिर है, इसको नींद भी नहीं आ रही और ये जिस्म इसका सुकड़ता जा रहा है क्योंकि कुछ खा पी नहीं रही। ख़वातीनो हज़रात, ये जो इस खातून के साथ हो रहा है, हमारे इर्द गिर्द बेशुमार लोगों के साथ ऐसी दायमी मसाइल हैं। ज़रा इसी पे बात कर लीजिए। ज़रा सोचिए कि मैं और आप जो बोल रहे हैं, आप लोग कहीं गाड़ी चला रहे होगे, एसी वाले कमरे में बैठे टीवी देख रहे हो, कहीं कुछ खाना खा रहे हो। हम अब ज़रा कंपेयर कीजिए, मैं और आप कितनी सहूलत में हैं और ये मोहतरमा कितनी मुश्किल में है। इसका जिस्म हमारा जिस्म कोई फ़र्क नहीं है, बस अंदर एक निज़ाम है जिसको थोड़ा सा पैदा करने वाले ने अगर बदल दिया तो वो फिर यूं बेजार कर देता है इंसान को, जिस तरह ये खातून बेजार है। सबसे पहले तो इनके लिए दुआएं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनको सेहत अता फरमाए, जल्द अज जल्द सेहतयाब हो जाएं। लेकिन मोमिन की शान ये है कि पूरी दुनिया उसके लिए सबक है, पूरी दुनिया उसके लिए गौर करने की एक चीज़ है कि वो देखता है, गौर करता है, सीखता है और फिर मुश्किल वक्त में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ऊपर इत्मीनान का इजहार करता है और जब खुशी हो तो शुक्र करता है कि या अल्लाह तेरा शुक्र है। इस खातून को देखते हुए यकीन कीजिए मुझसे ये वीडियो एक मरतबा के बाद दोबारा नहीं देखी गई। मेरी टीम इसके ऊपर काम कर रही है तो मैं नहीं देख सका उसकी मुसीबत, उसका जो बेजारी है कि वो कितनी मुश्किल और मुसीबत के अंदर मुब्तला है। हमारी ये आंखें, हमारे ये कान, लोगों के साथ ऐसे मसाइल भी होते हैं कि उनको नींद नहीं आती क्योंकि उनकी पलकें कभी बंद नहीं होती। लोगों के साथ ऐसे बेचारों के साथ मसाइल हैं कि वो कोई 2-3 एक फिक्स्ड डाइट ही खा सकते हैं, इसके अलावा कोई चीज़ उनका मैदा एक्सेप्ट नहीं करता। लोगों के दिलों में इतने मसाइल हैं कि वो इतनी ज़्यादा गोलियों पे लगे हैं। शुगर, हेपेटाइटिस, ये अलहदा से मर्ज़ हैं। तो मैं और आप कितनी ज़्यादा सहूलत में, कितने ज़्यादा आराम और सुकून वाली ज़िंदगी गुजार रहे हैं, बस इसी को समझने, इसी का एहसास करने के लिए ये वीडियो बनाई गई थी। मुश्किल, ऐसी हालत, बीमारी किसी के ऊपर भी आ सकती है, हादसा कभी भी रूनुमा हो सकता है। क्यों ना हम जो लोगों के साथ हादसे हो रहे हैं हम उसको तसव्वुर करें कि अगर मेरे साथ हो जाता तो, ये जो जनाजा किसी के घर से उठा है मेरे घर से उठ जाता तो। मैं कोई मोटिवेशनल स्पीकर नहीं हूँ, मैं कोई रिलीजियस स्पीकर नहीं हूँ, लेकिन सिर्फ इतना कहता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें बहुत दिया है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें बहुत अता कर रखा है। जिस हाल में भी हैं, बहुत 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 अमीर हैं, बहुत बहुत मालदार हैं। बस इस चीज़ के इदराक को हम यहाँ बिठा लेंगे तो ज़िंदगी ज़रा मज़ेदार हो जाएगी। और जितने भी बीमार हैं उनके लिए दुआएं कीजिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको सेहत अता फरमाए।